तुम यहाँ रहा करो, वहाँ ना जाया करो, झटका लेगा तो। सीवल ज़्यादा गिरने लग गया। वो गिरेगा भैया, वो लोड उठा रहे हो यार, 300 किलो 200 किलो में फ़र्क नहीं है। हाँ वो हल्का फुल्का गिरेगा, कोई दिक्कत नहीं, ज़्यादा डला है। कहाँ पर टरेगी? उठाओ, क्या हुआ? मैं बंधवाओ भैया जल्दी यार, हमारी 10 बजे की टिकट है यार, कैंसिल हो जाएगी यार फिर। झाट नहीं गर्म होगी मोटर, तो मशीन इतना देर में गर्म हो गया। वो हल्का फुल्का तो ये भी गर्म होगी, चलेगा तो गर्म होगा, अंदर वार्निंग वो होता है। पूछो बांधा यार, ये बांधने बोलो एक और मिस्त्री जाएगा भी। कितनी देर लगा रहे हैं भाई। मुंशी जी एक बंधाओ यार, फिर बाद में कराते रहना। इधर आओ, इधर। क्या हुआ? वो गिरा दिए।
क्या रोक दिया बीच में? धीरे नाम देना एक बस चले हाँ धर ले ओ धर धर उठाबी कि ना आडू नाम दास्ती पड़ी ली आगे 5 मिनट 2 मिनट थेम जाबी तेरे स्त्री जाऊंगे ये नहीं हिल नहीं रख आप खाते रहो बस बस रुक के कोई ना अन्य कोर छिकी पीछे खाम छे जे